बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं आपको ग्रुप थ्री के इस नए लेक्चर में खुश आमदीद कहता हूँ। हम आजकल जो टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं वह है होमोमॉर्फिजम्स बिटवीन दी ग्रुप्स। पिछले लेक्चर में हमने एक होमोमॉर्फिज्म को डिफाइन किया, उसकी 4 to 5 एग्जाम्पल्स की थी और फिर कैटेगराइज किया था होमोमॉर्फिज्म को इनटू ए मोनोमॉर्फिज्म, एपिमॉर्फिज्म एंड आइसोमॉर्फिज्म। हम वहीं से अपने लेक्चर का आगाज करते हैं। देयर विल बी अ शॉर्ट रिव्यू रीकैप ऑफ द लास्ट लेक्चर एंड देन वी विल मूव फॉरवर्ड इन दिस डायरेक्शन, मेकिंग यूज ऑफ होमोमॉर्फिज्म इन सम थ्योरम्स एंड वी विल सी सम एप्लीकेशंस ऑफ होमोमॉर्फिज्म as well. So let me share the screen. So what you can see on this slide is the definition of a group homomorphism. We have two groups, G1 and G2, with their binary operations denoted as steric and circle. We say this mapping between these two groups is a group homomorphism if this property holds. And what is this property? Phi of x star y is phi of x circle phi of y, and this holds for all x y belonging to G1. So we could say a group homomorphism respects the binary operations of the groups. And then we have certain types of homomorphisms. You could say if the homomorphism is a 1-1 homomorphism, we call it as a monomorphism. And if homomorphism is a surjective map, we call it an epimorphism. And the real story begins when the homomorphism is both 1-1 and onto. Yes, I am saying that if it is a bijective map, then we say this is an isomorphism. So iso means same, morphism means structure. So when we establish an isomorphism between the two groups, we say they have same structures. सेम स्ट्रक्चर्स का ये मतलब हर किस नहीं है कि दोनों ग्रुप्स में एक ही जैसे एलिमेंट्स है, नॉट एट ऑल। हो सकता है एक ग्रुप के अंदर मैट्रिसेस हों और दूसरी तरफ रियल नंबर्स हों, हो सकता है एक ग्रुप्स के अंदर परम्यूटेशंस हों और दूसरे ग्रुप के अंदर कोई और ग्रुप हो, मे बी वो इंटीजर्स का ग्रुप हो, मे बी वो कोई फंक्शंस का ग्रुप हो। सो द टू ग्रुप्स वुड बी हैविंग डिफरेंट एलिमेंट्स, डिफरेंट टाइप ऑफ एलिमेंट्स, बट इफ दे आर आइसोमॉर्फिक देयर स्ट्रक्चर विल बी द सेम। सो वी आर टॉकिंग अबाउट द स्ट्रक्चर। मैं इसको थोड़ा सा यूं एक्सप्लेन करूंगा, इफ यू आर सक्सेसफुल इन एस्टैब्लिशिंग एन आइसोमॉर्फिज्म बिटवीन टू ग्रुप्स, then if you know something about the first group, then for sure you could say that thing, that property is also present in the second group. For example, we say first group has an element of order 10 and the two groups are isomorphic, we say the second group also has an element of order 10. If the first group is cyclic, then the group that is isomorphic to that group would also be cyclic. If the first group is non-cyclic, the second group that is isomorphic to the first one is also non-cyclic. You see, these are the advantages of establishing an isomorphism between the two groups. So isomorphism means the two groups will have same structures.
उनके अंदर प्रॉपर्टीज एक जैसी पाई जाएंगी, एलिमेंट्स का एक जैसा होना जरूरी नहीं है। जैसा मैंने आपको बताया है कि एक ग्रुप के अंदर हो सकता है फंक्शंस हो और वो जिस ग्रुप के आइसोमॉर्फिक है उसमें हो सकता है हम रियल नंबर्स की बात कर रहे हो, एक ग्रुप के अंदर हो सकता है मैट्रिसेस हो और हो सकता है दूसरे ग्रुप के अंदर जो है वो अगेन आप नंबर्स की बात कर रहे हो। ओके, कुछ एग्जांपल्स देखते हैं होमोमॉर्फिजम्स की। ऑफ कोर्स ये हमने पिछले लेक्चर में भी कवर की थी, तो अभी हमारा चुके रीकैप चल रहा है। सो लुक एट दिस मैपिंग फाई बिटवीन द टू ग्रुप्स। पहला ग्रुप इंटीजर्स का ग्रुप है जो ऑफ कोर्स ग्रुप है अंडर एडिशन, और दूसरी तरफ हमारे पास जो ग्रुप है दैट इज प्लस माइनस 1 प्लस माइनस आयोटा, ए फाइनाइट ग्रुप हैविंग 4 एलिमेंट्स एंड दिस इज अ ग्रुप विद रिस्पेक्ट टू मल्टीप्लिकेशन। So you know this comes from the solution set of this equation x 4 equals to 1. And in general, we have seen the nth roots of unity forms a group under multiplication. So in complex plane, let me explain. If this is the complex plane, the solution set of x power n equals to 1 lies on a unit circle. Having center at origin. So let us say this. So the solution, all solutions of this equation x power n equals to 1 lie on this unit circle, and this set of all those points lying on this circle is a group under multiplication, and this is as a subgroup of this circle. So mapping we define is phi n is equals to iota power n, and we have seen this is a group homomorphism. Under this mapping, this second group, second structure is fully captured. So we can say this homomorphism is an epimorphism. Let us look at another example. We have same groups on both sides. A mapping from the set of integers to the set of integers defined by phi n equals to negative of n. This is both 1-1 and on 2. We can say this is an isomorphism. And isomorphism from a group to itself is also named as an automorphism. Third example, the group of reals under addition, and here is the group of positive reals under multiplication. If you can establish a communication by utilizing this exponential function, phi of x equals to exponential of x, then you can see this is an isomorphism. Let me elaborate this a little bit more. E to the x, you know the graph of ex is this ex. So the group on left hand side is the reals under addition, that is this line, the real line from which input is coming, and this is a group under addition. And for each input, you have the output given by this function. So this is the output. And for this input, this is the output. It is clear from calculus that this function is a 1-1 function. So this mapping is a monomorphism at one hand. And look at this, this is the group of positive reals.
एक्सपोनेंशियल एक्स इज पॉजिटिव फॉर ऑल एक्स. सो द सेकेंड ग्रुप इज फुली यूटिलाइज. यू कैन गेट एवरी पॉजिटिव रियल नंबर बाय दिस मैपिंग. बड़े से बड़ा रियल नंबर भी मिल रहा है आपको, एंड फ्रॉम दिस साइड यू सी छोटे से छोटा रियल नंबर मिल रहा है, एंड इट इज गेटिंग टुवर्ड्स जीरो एसिम्प्टोटिकली. सो व्हाट वी सी, दिस होमोमॉर्फिज्म इज वन वन एंड ऑन टू एज वेल. We could say this is an isomorphism. The last example, the same mapping, phi of x equals to e power x, but I have changed the group on the right hand side a little bit. Here we see this group of positive reals under multiplication. Now we have written the group of non-zero reals under multiplication. Now the same mapping that was an isomorphism in the previous case. Now this is not an isomorphism because under this mapping you cannot obtain the negative reals. So this group is not fully utilized. But of course, the mapping is still a monomorphism. So this homomorphism is a monomorphism. So जब आप ये फैसला कर रहे हो कोई मैपिंग isomorphism है मोनोमॉर्फिज्म है या एपिमॉर्फिज्म है, तो ये जो राइट साइड पे ग्रुप है इसको अच्छी तरह देख लीजिएगा, बिकॉज यू कुड बी डिसीव्ड कि अगर आप उस मैपिंग को माइंड में रखें ई पावर एक्स और आप फैसला कर दें कि ये आइसोमॉर्फिज्म है तो ये जरूरी नहीं है. तो इसीलिए मैंने यहाँ पे जो एग्जाम्पल दी है यहाँ पे सेम फंक्शन रखा है लेकिन ग्रुप्स को मैंने चेंज कर दिया है. सो आइसोमॉर्फिज्म का इस्टेब्लिश होना मैपिंग पे भी डिपेंड कर रहा है और ये जो ग्रुप्स है इन पे भी डिपेंड कर रहा है. ओके, दिस वाज सम रीकैप. लेट अस मूव टुवर्ड्स द अदर स्लाइड, द नेक्स्ट कॉन्सेप्ट. दिस इज अनदर एग्जांपल ऑफ होमोमॉर्फिज्म. यू कुड check it by yourselves. But in this example, left side पे जो हमने group लिया है वो matrices का group लिया है with real entries, and this is a group under addition. और जो इस तरफ group लिया है that is the group of reals under addition. Mapping is defined as for each input, of course the input is a matrix, the output is taken as taking trace of A, and by the qualities of trace of A you can easily verify this mapping between the groups is a homomorphism. The next concept is the kernel of homomorphism. We have a group homomorphism between G1 and G2. Then we define kernel of homomorphism as the set of all those elements in G1 that map onto the identity element of G2. Mathematically, we write kernel phi is a set consisting of elements from the group G1 such that when phi is applied on those elements, you recover the identity element of the second group. मैं इस सिचुएशन को एक डायग्राम से आपको कन्वे करने की कोशिश करूंगा. लेट अस से हमारे पास दो ग्रुप्स हैं. ऑफ कोर्स ये ग्रुप्स हैं तो ये गारंटी है कि दोनों के अंदर आइडेंटिटी एलिमेंट्स का पाया जाना जरूरी है. ओके, हम एक मैपिंग phi establish करते हैं और वो ग्रुप होमोमॉर्फिज्म है. तो यहाँ पे बहुत सारे एलिमेंट्स हैं इस ग्रुप में. जब आप उन पे phi अप्लाई करेंगे तो ऑफ कोर्स आपको इस ग्रुप का कोई एलिमेंट मिलेगा. अगर मैं इसको x से डिनोट करूं तो यहाँ पे इसका इमेज आएगा phi of x. सो x अगर बिलोंग कर रहा है G1 को, x अगर G1 में है तो phi of x जिसका होमोमॉर्फिक इमेज कहलाता है वो G2 में है. फिर आप ये नोटिस करेंगे कि यहाँ पे बहुत सारे ऐसे एलिमेंट्स हैं जब उन पे phi अप्लाई किया जाए तो वो E2 पे मैप हो रहे हैं. एंड ऑफ कोर्स हम आगे चलकर देखेंगे आइडेंटिटी एलिमेंट हमेशा ही आइडेंटिटी पे जाएगा. तो ये वाले जो एलिमेंट्स हैं जिन पे जब आप phi अप्लाई करते हैं
दूसरे ग्रुप की आइडेंटिटी को हिट करते हैं, then we say this set is kernel of the homomorphism. Kernel of homomorphism. And you see kernel phi is a subset of G1. चूंकि G1 के एलिमेंट्स है ना, यहां देखिए डेफिनेशन. And this is not a subset of G1 simply. This would be a subgroup as well. हम अगली स्लाइड्स पे ये देखेंगे. Okay, so far so good. Let us move to another slide for some examples of kernel of homomorphism. Why you say this is kernel? I will tell you later, because this will contain many useful information about the homomorphism. So is kernel ka jo meaning hai, इसको हम उर्दू में अगर बताएं आपको, इस कर्नल का मतलब है गूदा. गूदा मगज, पल्प, आप बादाम लें या अखरोट लें, उसको तोड़ें, उसका खोल उतारें, अंदर जो एक्चुअल चीज है खाने वाली, उसको हम बोलते हैं वो गूदा है, पल्प है, मगज है. सो व्हेन यू एस्टैब्लिश ए होमोमॉर्फिज्म और एन आइसोमॉर्फिज्म बिटवीन द ग्रुप्स, तो उसका जो कर्नल होता है होमोमॉर्फिज्म का, एक्चुअली उसके अंदर बहुत सारी यूजफुल इंफॉर्मेशन होती है जो कि अगले लेक्चर्स में या अगली स्लाइड्स में कवर होगा. सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट रिगार्डिंग होमोमॉर्फिज्म, फाइंडिंग द कर्नल ऑफ होमोमॉर्फिज्म गिव्स यू द राइट टू मेक सर्टेन डिसीजंस अबाउट द होमोमॉर्फिज्म, अबाउट द ग्रुप्स. ओके, let us move towards another slide. There are some examples of kernel of homomorphisms. So the first example, you see the group of integers to the finite group of four numbers plus minus one under multiplication defined by phi n is equals to iota power n. हमने आज भी पिछली स्लाइड्स में देखा है और पिछले लेक्चर में भी ये प्रूव किया है, this mapping is a group homomorphism. आज का जो हमारा टॉपिक है इन होमोमॉर्फिजम्स के कर्नल्स को फाइंड करना है. सो कर्नल ऑफ फाई, सो जो आपको मैंने आइडिया दिया है, कर्नल फाइंड करने के लिए सबसे पहले आप आइडेंटिफाई करें कि दूसरे ग्रुप में आइडेंटिटी एलिमेंट क्या है. सो ग्रुप है हमारे पास प्लस माइनस वन प्लस माइनस आयोटा, तो आइडेंटिफाई करने इसमें ये आइडेंटिटी एलिमेंट है, चूंकि आइडेंटिटी एलिमेंट तो ग्रुप में यूनिक होता है, तो यही वो एलिमेंट है जो इस ग्रुप जी टू की आइडेंटिटी के तौर पर एड कर रहा है. और G1 जो है हमारे पास वो क्या है, वो है इंटीजर्स का ग्रुप अंडर एडिशन. और मैपिंग जो ट्रैक है, जो ब्रिज, जो हम कनेक्शन, जो कम्युनिकेशन एस्टैब्लिश करने जा रहे हैं, वो इस मैपिंग के थ्रू हम कम्युनिकेट करने जा रहे हैं. तो आप देखिए, जब मैं यहाँ से जीरो इनपुट दूंगा, आयोटा पावर जीरो, तो जीरो विल बी कनेक्टेड विद वन, जो मैंने अभी पहले बताया, आइडेंटिटी एलिमेंट हमेशा आइडेंटिटी को हिट करेगा. तो इस ग्रुप में जो Z अंडर एडिशन है लेफ्ट साइड पे, इसमें ऑफ कोर्स अंडर एडिशन है, आइडेंटिटी एलिमेंट जीरो है और इस तरफ आइडेंटिटी एलिमेंट वन है. अब आप देखिए कब वन आएगा, आयोटा पावर वन तो वन नहीं आएगा, आयोटा स्क्वायर माइनस वन होगा, आयोटा क्यूब माइनस आयोटा होगा. जब आप फोर यहां से लेंगे तो वो भी आइडेंटिटी पे हिट करेगा, जब आप माइनस फोर लेंगे इंटीजर से आयोटा पावर माइनस, ये भी आइडेंटिटी पे हिट करेगा, जब आप यहाँ से एट सेलेक्ट करेंगे ये भी आइडेंटिटी पे हिट करेगा, जब आप यहाँ से माइनस एट सेलेक्ट करेंगे वो भी आइडेंटिटी पे हिट करेगा. यू सी ऑल मल्टीपल्स ऑफ फोर, दे बिलोंग्स टू द कर्नल ऑफ दिस होमोमॉर्फिज्म. सो जीरो प्लस माइनस फोर प्लस माइनस एट एंड सो फोर्थ, इन शॉर्ट वी से दिस इज फोर सी. सो फोर सी ऑफ कोर्स दिस इज अ सबसेट ऑफ जी, और हम आगे चलकर देखेंगे ये सिंपली एक सबसेट नहीं होगा, बल्कि ये इटसेल्फ ग्रुप की सारी क्वालिटी सेटिस्फाई करेगा और ये उसका सब ग्रुप कहलाएगा.
बट एट द मोमेंट हम जस्ट इसको कंप्यूट करना सीख रहे हैं. सो कर्नल कंप्यूट करने के लिए सेकंड ग्रुप की आइडेंटिटी को रिकॉग्नाइज करें, इसकी पहचान करें और देखिए यहाँ से कौन कौन से एलिमेंट ट्रेवल करके यहाँ हिट हो रहे हैं. अगर मैं यहाँ से थ्री लेता तो थ्री आयोटा क्यूब जो है वो माइनस क्या बन रहा है, आयोटा स्केयर इंटू आयोटा माइनस आयोटा, तो थ्री माइनस आयोटा पे जा रहा है. सो थ्री इज नॉट द पार्ट ऑफ कर्नल. सिमिलरली टू आयोटा स्केयर इज नेगेटिव वन, टू इज नॉट द पार्ट ऑफ द कर्नल. ओके सेकेंड एग्जाम्पल है, ये आप खुद देख सकते हैं वही ग्रुप है इस तरफ और इधर हमने प्लस माइनस वन आयोटा लिया है. दिस इज एक्चुअली द सॉल्यूशन ऑफ एक्स स्केयर इक्वल्स टू वन प्लस माइनस वन. सो दिस इज अ फाइनाइट ग्रुप एंड इफ इट इज अ साइक्लिक ग्रुप वी हैव सीन. अब देखिए तो टू के मल्टीपल सारे जो हैं इस मैपिंग के अंदर इस आइडेंटिटी एलिमेंट वन को हिट करेंगे. सो टू जेड इज कर्नल. थर्ड मैपिंग द ग्रुप ऑफ रियल्स अंडर एडिशन to the group of positive reals under multiplication and the mapping is this. We have already seen this is a group homomorphism and this is an injective homomorphism. Ye hum already dekh chuke hain, this is a monomorphism. Iska kernel compute kare, there is a single element zero that give rise to the identity element one in this group. So e power zero is one, there is no other element. So kernel phi is equals to the singleton set zero and this is the identity element of this. अभी आपको बताया था कि आइडेंटिटी एलिमेंट जरूर आइडेंटिटी एलिमेंट पे मैप करता है. इसका मतलब ये हुआ कर्नल ऑफ एनी होमोमॉर्फिज्म इज ऑलवेज ए नॉन एम्प्टी सेट. उसमें कोई और एलिमेंट आए या ना आए, उसमें आइडेंटिटी एलिमेंट जरूर आता है बिकॉज द आइडेंटिटी एलिमेंट ऑफ फर्स्ट ग्रुप ऑलवेज हिट्स द आइडेंटिटी एलिमेंट ऑफ द सेकेंड ग्रुप. एक और एग्जाम्पल देखते हैं. मैपिंग है, यहाँ हमने 2x2 के तमाम मैट्रिसेस लिए हैं विद रियल एंट्रीज एंड दिस इज अ ग्रुप under addition and the right side में जो group लिया है वो reals under addition का है. mapping कैसे define किया, taking trace in this case is a group homomorphism. so kernel will contain all those matrices that hit the identity element of this second group. और यहाँ पे identity element क्या है, zero. zero को hit करने का मतलब ये है कि उन matrices को जिनका trace zero है वो सारे kernel में आएंगे. और trace zero का क्या मतलब है, diagonal element में अगर यहाँ पे entry a है तो यहाँ पे उसका एडिटिव इनवर्स होना चाहिए. इट डजंट मैटर व्हाट इज बी व्हाट इज सी. सो ए बी सी बिलोंगिंग टू आर. सो देयर आर इनफिनिटली मेनी एलिमेंट्स इन द कर्नल ऑफ दिस मैपिंग. सम एग्जांपल्स आर इफ हियर इज नेगेटिव टू हियर इज टू, इट डजंट मैटर अबाउट व्हाट इज व्हाट आर दीज एंट्रीज. जब आप इस पे फाई अप्लाई करेंगे एंड फाई इज डिफाइंड एज टेकिंग ट्रेस ऑफ दिस मैट्रिक्स, तो जब मैं ट्रेस लूंगा डायगोनल एलिमेंट्स का सम करूंगा आई विल गेट जीरो. सो दिस एलिमेंट ऑफ कोर्स is the element of this kernel. लेकिन अगर हम ये एलिमेंट ले लेंगे टू और यहाँ पे थ्री है और ये दो एलिमेंट जो भी हों, इसका जब आप फाई अप्लाई करेंगे सो वट विल यू गेट, वट विल यू गेट, वट इज द ट्रेस, वट इज द ट्रेस, टू प्लस थ्री फाइव, विच इज नॉट द आइडेंटिटी एलिमेंट. सो दिस मैट्रिक्स इज नॉट गोना हिट द आइडेंटिटी एलिमेंट. सो दिस इज नॉट पार्ट ऑफ द कर्नल बट स्टिल कर्नल कंटेन्स इन्फिनेटली मैनी एलिमेंट्स. इन एग्जाम्पल से एक सिचुएशन जो सामने आई है वो ये सामने आई है, देर आर टू सिचुएशंस ऑलवेज. या तो कर्नल के अंदर सिर्फ आइडेंटिटी एलिमेंट होगा और ऑफ कोर्स उसने तो होना ही है, या कर्नल के अंदर अगर आइडेंटिटी के अलावा कोई एलिमेंट है तो फिर वो एक दो तीन एलिमेंट्स नहीं होंगे, इनफिनिटली मैनी एलिमेंट्स होंगे. सो इधर kernel contains only the identity element or kernel has infinitely many elements. और जिस केस में kernel के अंदर सिर्फ एक element होगा, that is a special case. You can get some useful information. यहां से देखिए, if kernel contains only single element and that of course is the identity element, we say the mapping phi is an injection. ये हम theorem भी prove करेंगे. Phi is an injection. One-one mapping है जी. तो मैंने ई एक्स को प्रूव किया था ना थ्रू कैलकुलस, मैंने थ्रू कैलकुलस प्रूव किया था ना अभी कि ये ई एक्स जो है ये वन वन मैपिंग है. तो ये देखिए कर्नल ने भी हमें ये इंफॉर्मेशन दे दी. सो phi इज एन इंजेक्शन इफ एंड ओनली इफ कर्नल ऑफ phi, कर्नल ऑफ द होमोमॉर्फिज्म इज जस्ट द एलिमेंट e. And of course this E belongs to G1, क्योंकि कर्नल में पहले ग्रुप के एलिमेंट आते हैं.
If you wish, you could write here E1. But if the context is clear, then you could write just E. Okay, we move towards another slide. Some theorems about homomorphisms. If phi is a group homomorphism, then there are certain things that are guaranteed. Number one, I already told you, phi of E1 is equals to E2, means the identity element of the first group hits the identity element of the second group. Phi of An is phi of a whole power n, means phi of A cube is phi of a whole cube, and so forth. And phi of A inverse is the phi of a whole inverse. So inverse of phi of A is the phi of A inverse. So proof of one, A is an element of G1. So we can write A is equals to A times G1. Because this group ki identity hai, so A ko is tarah likh de, there is no objection. Dono taraf phi apply karein, phi of A is equals to phi of A dot E1. Because phi group homomorphism hai, so we could write phi A dot phi E1. So pehli equation ban gayi, phi of A is phi A dot phi E1. अब दूसरी साइड में चलते हैं, ए जी वन का एलिमेंट है, फाई पे ट्रेवल करके फाई की एप्लीकेशन के बाद हम कहां लैंड करेंगे, सेकंड ग्रुप में. सो फाई ऑफ ए इज द होमोमॉर्फिक इमेज ऑफ ए एंड वी आर इन द सेकंड ग्रुप, कीप इन माइंड. सो सेकंड ग्रुप का आइडेंटिटी एलिमेंट E2 है, तो फाई ऑफ ए को हम ऐसे लिख सकते हैं, क्योंकि कोई भी एलिमेंट आइडेंटिटी से ऑपरेट होकर चेंज नहीं होता. तो हमने दूसरी इक्वेशन बना ली, phi of A is equals to phi of A times E2. अब इन दोनों की चूंकि लेफ्ट हैंड साइड सेम है, तो राइट साइड भी सेम होंगी, तो लिहाजा हम ये इक्वालिटी एस्टैब्लिश कर पाए हैं. हमने ग्रुप थ्योरी के शुरू के लेक्चर में देखा था कि जब कोई स्ट्रक्चर ग्रुप बना रहा हो, तो उसके अंदर हमारा राइट है लेफ्ट कैंसिलेशन लॉ भी होल्ड करता है और राइट कैंसिलेशन लॉ भी होल्ड करता है. यहाँ हम अपनी वो अथॉरिटी इस्तेमाल करते हैं, लेफ्ट कैंसिलेशन लॉ से ये कैंसिल हो जाएंगे. ये मैं इनफॉर्मली इनको क्रॉस कर रहा हूँ. एक्चुअल प्रोसीजर क्या है, आप प्री मल्टीप्लाई करते हैं इस एलिमेंट के इनवर्स के साथ, तो phi of E1 जो है वो E2 आ जाएगा. सो वी हैव प्रूव्ड द फर्स्ट पार्ट, आइडेंटिटी एलिमेंट अंडर एन होमोमॉर्फिज्म हिट्स द आइडेंटिटी एलिमेंट. गुड, नेक्स्ट, phi of An इज phi of a होल पावर n. दिस इज वेरी सिंपल एक्सरसाइज. यू कुड राइट An लाइक A डॉट A n टाइम्स. Apply phi on both sides, and phi is a homomorphism, so you could split phi of A times phi of A times phi. Of course, this product is n times, n factors are there, and this is phi of A whole power. Good. Let us take A belonging to G1 for the third part. A times A inverse is the identity element of G1. किसी भी element को उसके inverse से multiply करें, operate करें, तो identity element बनता है. दोनों तरफ phi अप्लाई कर दें, और phi चूंकि ग्रुप होमोमॉर्फिज्म है, यहाँ स्प्लिट कर दें, phi of A times phi of A inverse is phi of E1 E2. अभी हमने इसी थ्योरम में पहला पार्ट देखा है, phi of E1 is E2. अब इन दोनों एलिमेंट्स को आप ऑपरेट कर रहे हैं और आइडेंटिटी एलिमेंट मिल रहा है, इसका मतलब यह है कि इस एलिमेंट का इनवर्स ये वाला एलिमेंट है और इसका इनवर्स ये वाला एलिमेंट है. सो वट वी कैन राइट कि ये जो एलिमेंट phi A है, phi A है, इसका जो इनवर्स है वो इसके साथ ये लिखा हुआ है phi of A inverse. That's it. Very simple theorem having three parts, और हमने तीनों parts को बड़ी आसानी से prove कर लिया है. So we are moving towards the end of this lecture. Before I wind up this lecture, वो जो मैंने आपसे बात की थी कि जब आप किसी homomorphism का kernel find करते हैं, of course वो फर्स्ट ग्रुप का हिस्सा है, लेकिन वो कोई आम हिस्सा नहीं है, वो फर्स्ट ग्रुप का एक सब ग्रुप है, और वो एक ऐसा सब ग्रुप है जो इटसेल्फ ग्रुप की क्वालिटीज अपने अंदर होल्ड करता है. सो कर्नल फाई इज ए सब ग्रुप ऑफ G1. दिस इज द थ्योरम एट हैंड. सो फर्स्ट वी डिफाइन द कर्नल फाई, यू कुड रीनेम एज H, क्योंकि हमने जो नॉमेनक्लेचर पढ़ा है, G एक ग्रुप होता है और H उसका सबसेट होता है, और हम उसको सब ग्रुप प्रूव करने की स्ट्रगल करते हैं. सो कर्नल फाई इज ए सेट हैविंग एलिमेंट्स फ्रॉम G1 सच दैट व्हेन
phi is applied, you get E. यहाँ आप चाहें तो E2 लिख सकते हैं, but I told you, if the context is clear, then you don't need to write E1 and E2. It is understood, this is the identity of the second group, क्योंकि आपने phi apply कर दिया, so you have landed in the second group. So ये यहाँ भी identity element है, यहाँ भी. But I would advise, अगर आपको confusion हो, तो आप जो है वो E1 और E2 को इस्तेमाल कर सकते हैं. इस थ्योरम के प्रूफ में फिर जहां जहां मैंने E लिखा हुआ है वहां E2 आ जाएगा. ओके, टेक टू एलिमेंट्स ऑफ द कर्नल, बिकॉज अगर हमारे पास जी एक ग्रुप हो, एच उसका सबसेट दिया हुआ हो, और हमने प्रूव ये करना हो कि ये सबसेट इसका सब ग्रुप है, तो एक तरीका तो ये है कि आप इसके अंदर वो सारी प्रॉपर्टीज होल्ड करवाएं. बट दैट इज नॉट द एफिशिएंट वे. एफिशिएंट वे इज दैट वी हैव सीन अ थ्योरम in the previous lectures, you take two random elements from the subset H and you compute the element x, y inverse. You could also compute x inverse y. It doesn't matter because these two are random elements. X, y inverse भी अगर H को belong करता है, तो हम कहते हैं कि ये H जो है, ये subgroup है, और subgroup के लिए हमने ये symbol reserve किया हुआ है, H is a subgroup of G. तो यही shortcut यहाँ लगाएं. Take two arbitrary elements from this set kernel of phi. तो अगर ये कर्नल के एलिमेंट है तो phi of x भी e होगा, phi of y भी e होगा, of course ये identity element second group का है. अब आप ये देखना चाह रहे हैं कि ये जो x y inverse है, क्या इसको एंट्री का सर्टिफिकेट मिलता है इस ग्रुप में, इस सबसेट के अंदर आने के लिए, इस सबसेट के अंदर या इस सेट के अंदर एंट्री का जो पास है वो क्या है कि इसमें वो एलिमेंट शमूलियत इख्तियार करेंगे जिन पे phi अप्लाई होने के बाद आइडेंटिटी एलिमेंट आए. तो हम एंट्री के लिए चेक लगाते हैं, ये जो एक्स वाई इनवर्स है इस पे फाई अप्लाई करते हैं. तो फाई चूंकि ग्रुप होमोमॉर्फिज्म है, आप इसको फाई एक्स इनटू फाई वाई इनवर्स लिख सकते हैं. अभी हमने थ्योरम पढ़ा, फाई वाई इनवर्स क्या होगा, फाई ऑफ वाई होल इनवर्स होगा. फाई ऑफ एक्स ई के इक्वल है चूंकि एक्स कर्नल का एलिमेंट है. फाई ऑफ वाई ई के इक्वल है चूंकि वाई भी कर्नल का एलिमेंट है. ई टाइम्स ई इनवर्स, आइडेंटिटी इज सेल्फ इनवर्सिव, तो ई का इनवर्स ई होगा. ई टाइम्स ई इज ई, सो द एलिमेंट बी कंपोज्ड एज एक्स वाई इनवर्स. ये नया एलिमेंट जो x y इनवर्स है, ये भी कर्नल का एलिमेंट है. सो वी कैन से कर्नल phi इज ए सब ग्रुप ऑफ g1. सो लेट मी जनरेट सम डायग्राम. दिस इज द आइडेंटिटी एलिमेंट, और ये जो सेट हमारा इसके अंदर जनरेट होता है जिसको हम नाम दे रहे हैं कर्नल phi का, ये वो एलिमेंट्स हैं जो आइडेंटिटी पे मैप करते हैं this set, और of course यहाँ identity भी होगा. let me take some other color, यहाँ भी identity element होगा क्योंकि ये भी group है और identity हमेशा identity पे hit करता है, तो kernel के अंदर identity element जरूर होगा. so this set kernel phi is a subgroup of this group G1. so dear students, आज के लेक्चर को हम यहीं कंप्लीट करते हैं, और इंशाल्लाह अगले लेक्चर में हम इससे ज्यादा खूबसूरत इंटरेस्टिंग एग्जांपल्स के साथ हाजिर होंगे, और वहां पे आप आइसोमॉर्फिज्म एस्टैब्लिश करेंगे और उसके कुछ एडवांटेजेस देखेंगे. सो अल्लाह आपका हामी और नासिर हो. सी यू नेक्स्ट क्लास.